ना आपके पास, आप कभी मायूस नहीं हो सकते। एक अल्लाह से अच्छा गुमान और दूसरा यकीन। अल्लाह से अच्छा गुमान क्या है कि मेरे अल्लाह मुझसे मोहब्बत करते, नो मैटर हाउ इम्परफेक्ट आई एम, अल्लाह सुब्हानहू व तआला लव्स मी। और जैसे मेरी माँ मुझे तकलीफ में नहीं देख सकती ना, तो मेरे वो अल्लाह जिन्होंने मुझे पैदा किया वो कैसे मुझे तकलीफ में देख सकते। यानी मेरी जिंदगी में अल्लाह जो भी कर रहे हैं मेरे साथ, चाहे मुझे समझ आए या ना आए, उसमें मेरे लिए फायदा। और दूसरा अल्लाह पे यकीन, इतना यकीन जिसे कहते हैं अंधाधुन यकीन होना कि मेरे अल्लाह रास्ते बनाने हैं, आपके सिवा कोई रास्ता बनाने वाला ही नहीं है। मैं अपने असबाब नहीं देखता, अपनी काबिलियत नहीं देखता, ग्राउंड रियलिटीज को नहीं देखता। जब तक मेरे साथ आप खड़े हैं ना अल्लाह, मुझे किसी की परवाह नहीं है। और आप मेरी मदद करेंगे, आप मुझे अंधेरों से निकालेंगे, आप मेरे लिए दरवाजे खोलेंगे, आप खजानों को मेरे पाँवों में डालेंगे, क्योंकि आप अल्लाह हैं, मैं आपका बंदा।